हेलो दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी दवा के बारे में बताने वाला हूँ जिन लोगों को पुरानी खांसी या पुराना नज़ला की शिकायत हो या मौसम बदलने पर नाक से अधिक छींकें आती हों, अंग्रेजी दवाइयों से ठीक ना हुआ हो, तो आज हम आपको ऐसी देसी दवाई के बारे में बताएंगे जिसका 100% रिजल्ट देखा गया है। आप इसे एक बार डॉक्टर की सलाह से यूज़ करके देखें। आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और वीडियो को लास्ट तक देखते हैं। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी आपको सब कुछ समझ में आएगा। वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मेरा नाम है जाबिर और आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको याद दिला दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको आयुर्वेदिक और एलोपैथिक मेडिसिन का अपडेट मिलता रहे और आप अपडेट रहें। फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज का वीडियो हमारा चित्रक खरीद की दवाई के बारे में है, जो कि डाबर द्वारा बनाया गया है। एक आयुर्वेदिक औषधि है। इसके क्या फ़ायदे हैं और ये कैसे उपयोग करना चाहिए, सब कुछ मैं, और इसका क्या रेट है, सब कुछ बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिएगा। देखिए फ्रेंड्स, डाबर कंपनी का ये प्रोडक्ट है और डाबर एक बहुत ही जानी मानी, बहुत ही फेमस कंपनी है। और इसका जो प्रोडक्ट है चित्रक खरीद की, वो स्पेशली यूज़ किया जाता है बार बार होने वाले श्वसन संबंधी विकार, जैसे जुकाम हो जाना, बार बार जुकाम हो जाना, और बार बार खांसी हो जाना, मौसम की खांसी हो जाना, या मौसम बदले उसकी खांसी हो जाना, या सांस में तकलीफ होना, सांस फूलना, तो या फिर छींके आना, उन सब कंडीशन में चित्रक खरीद को यूज़ किया जाता है। और चित्रक खरीद को यूज़ करने से के साथ साथ इसमें आपको तली भुनी चीज़ें जैसे लाल मिर्च या फिर फास्ट फूड नहीं खाना चाहिए। और इसको 3 से 6 ग्राम दिन में 2 बार या डॉक्टर के अनुसार इसको आप ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये ऐसे रेड कलर की डिब्बी में आती है और डाबर कंपनी का ऊपर लोगो है, ये आप देख सकते हैं। और प्रोडक्ट का नाम है चित्रक खरीद की, और इसका रेट रहता है मार्केट में 120 रुपये, जो कि 100 ग्राम की डिब्बी आती है मार्केट में। कोई भी दवाई लें उसका एक्सपायरी का भी ध्यान रखना चाहिए आपको। और इसका रेट रहता है 120 रुपये। और ये अंदर से मैं भी आपको खोल के दिखा देता हूँ। ये जो स्लिप है ये इसके ऊपर यहाँ रखी हुई आती है, और ये अंदर से ब्लैक ब्लैक सी निकलती है, जैसे चटनी होती है हम आमतौर पर घर की, तो ये वैसी ही होती है। आप देख सकते हैं, ये देख लीजिए, ये ब्लैक ब्लैक होती है, जैसे चटनी के रूप में ये आती है। तो मैंने इसका डोज भी आपको बता दिया है, और इसके साथ आपको जो परहेज करना होता है वो भी मैंने बता दिया है। स्पेशली यूज़ किया जाता है खांसी, जुकाम, छींके आना या सांस की प्रॉब्लम होना, उन सभी कंडीशन में चित्रक खरीद को यूज़ किया जाता है। आप इसे डॉक्टर की सलाह से यूज़ कर सकते हैं। और ये दवाई आपको नज़दीकी आयुर्वेदिक स्टोर या फिर नज़दीकी मेडिकल स्टोर से मिल जाता है, या नज़दीकी केमिस्ट से आप परचेज कर सकते हैं। आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। डाबर कंपनी का प्रोडक्ट है और इसका जो रिजल्ट है बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है। आप इसे यूज़ करके देखें। अगर आपको प्रॉब्लम है ये पुराना खांसी, नज़ला, जुकाम, और 3 से 6 ग्राम के बीच में आप इसको दिन में 2 बार ले सकते हैं, सुबह शाम। गर्म पानी के साथ इसको यूज़ करें, इससे आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। लेकिन एक बार यूज़ करने से पहले फिर भी अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर से सलाह ले लें, उसके बाद इसको यूज़ करें। बाकी मैंने सब कुछ इसको बता दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू।